रात को पूरी नींद ना लेने के कारण लोगों को उबासियां यानी जमाई आना आम बात है। वहीं दिन में लोगों को 4 बार जमाई आना तो और भी आम बात है, लेकिन जब ये जमाई बढ़ जाए यानी अगर आपको उबासी बहुत ज़्यादा आने लगे तो इसे आप एक गंभीर समस्या समझिए, क्योंकि उबासी आने के बहुत से कारण हो सकते हैं जिसका सीधा असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बहुत बार ऐसा होता है कि आप कोई गंभीर बीमारी से ग्रसित होते हैं तो आपको उबासियाँ ज़्यादा आने लगती है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप इसके लिए डॉक्टर से अवश्य मिलें। लेकिन आज हम आपको ज़्यादा उबासी के कारण क्या क्या बीमारी हो सकती है उसके बारे में बताएंगे। आइए जानते हैं इसके बारे में। नंबर 1, लीवर हमारे शरीर के मुख्य अंगों में से एक है। हालांकि अगर आपके लीवर में खराबी होती है तो आपको थकान महसूस होता है जिसके कारण आपको ज़्यादा जमाई आने लगती है। नंबर 2, ज़्यादा जमाई आने का कारण आपके हार्ट और फेफड़ों में आई कुछ परेशानियां भी हो सकती हैं। दिल और फेफड़े जब अपना काम सही तरीके से नहीं कर पाते तो आपको धीरे धीरे अस्थमा की समस्या हो जाती है जिसके कारण आपको बहुत ज़्यादा उबासियां आने लगती हैं। नंबर 3, वही उबासी ज़्यादा आने का कारण आपका ब्रेन स्टेम यानी ब्रेन ट्यूमर भी हो सकता है। साथ ही पिट्यूटरी ग्लैंड दब जाने की वजह से भी आपको बहुत ज़्यादा उबासियां आने लगती हैं। ब्रेन ट्यूमर एक खतरनाक बीमारी होती है। नंबर 4, तनाव होना आम बात है, लेकिन तनाव के कारण बीपी की समस्या बढ़ जाती है। साथ ही आपके दिल की धड़कन कम होने लगती है जिसके कारण आपके दिमाग तक ऑक्सीजन पहुंचने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जिसके कारण आपको बहुत ज़्यादा उबासी भी आने लगती है। नंबर 5, उबासी का बहुत ज़्यादा आने का एक कारण यह भी होता है कि आप हाइपोथायराइड की बीमारी से ग्रसित हो सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शरीर में थायराइड हार्मोन कम बनने के कारण ही ऐसा होता है और आप थायराइड जैसी खतरनाक बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। गुड हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट। Start your career with us.